हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक एयर कूलर कैसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। एयर कूलर बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले हमें एक 12 वोल्ट का डीसी फैन चाहिए होगा। उसके बाद हमें एक 12 वोल्ट का वाटर पंप चाहिए होगा। उसके बाद हमें एक पाइप चाहिए होगा। उसके बाद हमें 3 खस्से चाहिए होंगी। ये मैंने पहले से बना रखी हैं, तो ये बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है, आप दे सकते हैं। ये मैंने कपड़े की जाली ली है और इसके अंदर मैंने बूरा डाल दिया और साइडों से सिलाई कर दिया, तो ये आपकी खस्से तैयार हो जाए। और आखिर में हमें एक कैन चाहिए होगी जिसके अंदर हमें ये एयर कूलर तैयार करना होगा। तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम इस कैन को काट लेते हैं। इसको 3 साइड से काटेंगे, एक ये साइड, एक ये साइड और एक ये साइड, और इस फ्रंट से भी काटेंगे ताकि ये इधर हमारा ये फैन फिक्स आ सके। तो चलिए दोस्तों, इसको काट लेते हैं। देख सकते हैं आप, ये पाइप हमने जो इसके अंदर लगाना है, इसके अंदर मैंने सुराख कर लिए। तो अब हम इसको इसके तीनों तरफ इसके लगा देंगे। चलिए लगा लेते हैं। अब हम इसके अंदर पंप फिक्स कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं आप कि हमारा कूलर बिल्कुल रेडी हो चुका है।
दोस्तों अब हम इसको टेस्टिंग करेंगे, तो चलिए टेस्ट करते हैं क्या आया, कैसा वर्क करता है। ये देख सकते हैं आप कि काफ़ी ठंडी हवा दे रहा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। तो दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।